तो आज हम देख रहे भाई प्लस आउट से पूरा पानी लीकेज होता है वैसे तो प्लस आउट से कितना पानी लीकेज हो रहा है। तो भाई कनेक्टर खोल दिया अपन। देखो भाई दोनों कनेक्टर खोल दिया। वाशल नया डाल दिया, पुराना वाला वाशल निकाल दिया। आप भी ट्राई करना, ज़्यादा रिस्क नहीं है, काफ़ी आराम से घर पे ट्राई कर सकते हो। तो देखो भाई टाइट कर दिया, ये भी टाइट कर दिया ताकि भाई प्लस रहेगा तो लीकेज नहीं होगा। देखो भाई दो दो तीन तीन बार प्लस करता लीकेज नहीं होगा। आप भी ट्राई कीजिएगा।